ये पीसी बिल्ड मात्र 19,999 का होने वाला है। इस पीसी में आप ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड सारे काम स्मूथली कर सकते हैं विदाउट लैगिंग, विदाउट हैंग। इस पीसी का परफॉर्मेंस आउटपुट काफी नेक्स्ट लेवल है। साथ ही इस पीसी में हमने जितना भी कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया, सारा ट्रस्टेड ब्रांड का इस्तेमाल किया है, जिससे आपको आउटपुट और परफॉर्मेंस में किसी भी तरह का चैलेंज फेस ना करना पड़े। इस पीसी में कुछ भी कस्टमाइजेशन कराना चाहते हैं तो आप अपने नीड रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग करवा सकते हैं। बात करूं सॉफ्टवेयर के बारे में तो आप इस पीसी में एडोब फोटोशॉप, एडोब इलस्ट्रेटर, कोरल ड्रॉ जैसे सॉफ्टवेयर इजीली यूज कर सकते हैं। साथ ही इंटरनेट सर्फिंग, मल्टीटास्किंग जैसे काम आप इजीली इस पीसी में कर सकते हैं। साथ ही अगर आप इस पीसी को ऑफलाइन हमारे स्टोर से परचेस करना चाह रहे हैं तो हमारे स्टोर का नाम है एनसीएल कंप्यूटर, जो कि रांची झारखंड में है। हमारे स्टोर का एड्रेस और सारा डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से चेकआउट कर सकते हैं।